हेलो एंड वेलकम बैक टू अनदर अनबॉक्सिंग वीडियो। तो आपका स्वागत है मेरी पहली अनबॉक्सिंग वीडियो में इस चैनल की। तो आज हम करने वाले ये अनबॉक्सिंग। तो चलो, जिन्होंने लाइक नहीं करा सब्सक्राइब कर दो गाइस, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। बस 3 हो, अभी 300 सब्सक्राइबर रीच करने। चल पहले 50 ही करवा दो। चलो शुरू करते हैं वीडियो। तो ये अपना पैक, इसमें आपको मिलेंगे, ये देख सकते हो, ये इन्फॉर्मेशन है इसकी। पोस्ट करके देख सकते हो अगर देख नहीं रही होगी तो। वैसे नहीं दिख रही होगी अच्छी तरह तो देख लो वैसे। तो इसका है टाइटल माय फर्स्ट पेंसिल बॉक्स किट। सॉरी, बॉक्स बोलने वाला तो किट है। तो चलो इसको कट करते हैं। तो हमें मिल जाते हैं इसमें एक पेंसिल, एक डोम्स का स्केल, एक शार्पनर और एक इरेजर। तो ये सब सामान आपको इसमें मिल जाएगा। तो मतलब वर्थ इट तो है, लेकिन ये सामान आप अलग अलग करके भी ले सकते हो, इतना कुछ सामान है। एक शार्पनर भी था, शार्पनर लेना तो भूल गया। ये है, ये देख सकते हो, मतलब वर्थ इट तो है। लेकिन कितने रुपीस की है? 15 रुपए की आएगी। ले सकते हो अगर आपको पैक लेना है तो ले सकते, बढ़िया रहेगा, वर्थ इट तो है। मैं तो इसको रिजेक्ट नहीं करने वाला, अप्रूव है, क्योंकि हाँ वर्थ इट तो है। तो डस्ट फ्री इरेजर की बात करें तो ये जल्दी शायद घिस जाती है, और शार्पनर शायद ठीक ही चलेगा। हाँ, इसे ठीक शार्पनर चलता है, पेंसिल भी ठीक चलती है, मैंने यूज़ करी है। ये स्केल तो सबसे फेवरेट स्केल है मेरा, सबसे फेवरेट। ये डोम्स का सबसे बढ़िया लाइन खींचता है सच्ची में यार। तो कुछ शायद 1 2 4 सामान मिलते हैं हमें इसमें, और क्या बस। अगर सामान खत्म तो वीडियो खत्म। चलो गाइस, बाय बाय। कैसे लगी वीडियो कमेंट जरूर बताना, कमेंट कर दो गाइस, प्लीज कमेंट कर दो, सब्सक्राइब कर दो चैनल। बाय बाय बाय।